छः एकम छः, छः दूनी 12, छः तिया 18, छः चौका 24, छः पंजा 30, छिकम छिक 36, छः सत 42, छः अठ 48, छः नीम 54, छः दहाया 60। अब फिर से छः एकम छः, छः दूनी 12, छः तिया 18, छः चौक 24, छः पंजा 30, छिकम छिकम 36, छः सत 42, छः अठ 48, छः नीम 54, छः दहाया 60। अब इंग्लिश में 6 1 the 6, 6 2 the 12, 6 3 the 18, 6 4 the 24, 6 5 the 30, 6 6 the 36, 6 7 the 42, 6 8 the 48, 6 9 the 54, 6 10 the 60 again. 6 1 the 6, 6 2 the 12, 6 3 the 18, 6 4 the 24, 6 5 the 30, 6 6 the 36, 6 7 the 42, 6 8 the 48, 6 9 the 54, 6 10 the 60 over. छः एकम छः, छः दूनी 12, छः तिया 18, छः चौका 24, छः पंजा 30, छिकम छिक 36, छः सत 42, छः अठ 48, छः नीम 54, छः दहाया 60। अब फिर से छः एकम छः, छः दूनी 12, छः तिया 18, छः चौक 24, छः पंजा 30, छिकम छिकम 36, छः सत 42, छः अठ 48, छः नीम 54, छः दहाया 60। अब इंग्लिश में 6 1 the 6, 6 2 the 12, 6 3 the 18, 6 4 the 24, 6 5 the 30, 6 6 the 36, 6 7 the 42, 6 8 the 48, 6 9 the 54, 6 10 the 60 again. 6 1 the 6, 6 2 the 12, 6 3 the 18, 6 4 the 24, 6 5 the 30, 6 6 the 36, 6 7 the 42, 6 8 the 48, 6 9 the 54, 6 10 the 60 over.